आज हम डिस्कस करते हैं कि अगर डॉग को किडनी की प्रॉब्लम है तो उसको खाने में क्या देना चाहिए। सबसे पहले उबला हुआ आलू, और इसके अलावा कम फॉस्फोरस वाला प्रोटीन, अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन देना चाहिए, जिसमें बॉइल्ड एग, उसका वाइट पोर्शन, और बॉइल्ड चिकन। डॉग अगर 5 साल का है तो उसको हमेशा प्रोटीन डाइट कम कर देना चाहिए। इसके अलावा जो जो सब्जियां हैं उसमें कद्दू, बीन्स और तुरई, गाजर, ये हरी सब्जियों में उसको ऐड करना चाहिए। इसके अलावा जो ड्राई फूड आते हैं उसकी जगह पे उसको वेट फूड दीजिए, हमेशा गीला फूड देना है आपको करके, पानी ज़्यादा मात्रा में रहना चाहिए। इसके अलावा कुछ रीनर फूड आते हैं, वेट लाइफ का, फरबीना का, ये आप डॉग की डाइट में ऐड कर सकते हैं। डेयरी प्रोडक्ट हमेशा अवॉइड करना चाहिए, मार्केट के जो पैक्ड फूड आते हैं वो अवॉइड करना चाहिए। तो इस तरीके से आप अपने डॉग को किडनी की प्रॉब्लम से बचा सकते हैं।